तो दोस्तों एक बार फिर मेरे साथ स्कैम हो गया है एंड एज यूजुअल ये भी एक गेमिंग कीबोर्ड है जो कि मैकेनिकल का टाइटल लगाकर मेम्ब्रेन टाइप गेमिंग कीबोर्ड को बड़े ही कॉन्फिडेंस के साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिस तरह फेसबुक ग्रुप्स वगैरह के ऊपर सेल किया जा रहा था। और ये NVC60 कीबोर्ड अपनी 3000 रुपीज़ की अट्रैक्टिव प्राइस की वजह से पॉपुलर होता जा रहा था। तो मैंने सोचा आपके लिए इसे खुद रिव्यू करूं और अगर इस प्राइस रेंज में 60% कीबोर्ड मिल सकता है तो ये एक ह्यूज डील होगी। मगर अफसोस वही हुआ जिसका डर था। तो अब एटलीस्ट हम ये अंदाजा लगाने की कोशिश करते हैं कि क्या ये कीबोर्ड एस मेम्ब्रेन टाइप भी वर्थ बाइंग है कि नहीं है। कीबोर्ड इटसेल्फ ABS प्लास्टिक का बना है जिस पर एज एडवर्टाइज्ड 61 मैकेनिकल कीज होनी चाहिए थी, मगर इन रियलिटी इस पर जस्ट मेम्ब्रेन कीज हैं। बैक ऑफ द कीबोर्ड पर 4 रबर फीट बट कोई हाइट एडजस्टमेंट फीट नहीं दिए गए। कीबोर्ड प्लास्टिक का होने की वजह से इसका वेट जस्ट 400 ग्राम है, मगर फिर भी इसकी कंस्ट्रक्शन अच्छी की गई है। कीबोर्ड के साथ 1.8 मीटर प्लास्टिक केबल एंड USB 2.0 फॉर PC कनेक्शन मौजूद है। एंड कीबोर्ड यूज करने पर उन दोस्तों को थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है जो कीबोर्ड हाइट एडजस्टमेंट के साथ यूज करते हैं। कीबोर्ड की कीज एज एनी अदर मेम्ब्रेन कीबोर्ड सॉफ्ट विदाउट एनी क्लिकी नॉइज और टैक्टाइल फीडबैक हैं, बट आपको इफेक्ट प्रोड्यूस करने के लिए कंप्लीट बॉटम तक कीज प्रेस करनी पड़ेंगी। स्टिल कोई डिलेज या लैग एक्सपीरियंस नहीं होता। और इस स्मॉल साइज कीबोर्ड में एज यूजुअल इंपॉर्टेंट कीज को एडजस्ट करने के लिए न्यूमेरिक कीज के साथ ही एस्केप एंड F1 to F12 कीज दी गई हैं जिन्हें फंक्शन प्लस स्पेसिफिक की प्रेस करके एक्सेस किया जाता है। इसी तरह कीबोर्ड का कोई कंट्रोल सॉफ्टवेयर तो अवेलेबल नहीं है, बट अदर फंक्शन जस्ट लाइक बैकलाइट की कॉन्फ़िगरेशन ऑन बोर्ड कंट्रोल से चेंज होती है। और कीबोर्ड की RGB बैकलाइट जस्ट सेटिस्फैक्ट्री है जिसमें रेनबो वेव एज डिफॉल्ट एंड कपल ऑफ सॉलिड कलर मोड्स पर सेट कर सकते हैं। इस कीबोर्ड की बैकलाइट मोस्ट बजट गेमिंग कीबोर्ड्स की तरह टॉप पर 4 जोन्स में दी गई हैं। स्टिल इसमें कोई लीक्स नहीं और लाइट्स कीज के बैक में सिर्फ रिफ्लेक्ट होती हैं। कीबोर्ड कीज ऑलमोस्ट साइलेंट हैं और इनकी साउंड हमारे साउंड टेस्ट में कुछ यूं है। अब मेन क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि क्या ये कीबोर्ड वर्थ बाइंग है। तो जिस तरह मैं वीडियो के स्टार्ट में बात कर चुका हूं कि 3000 रुपीज़ की प्राइस में ये कीबोर्ड मैकेनिकल कीज़ ऑफर कर रहा होता तब ये कीबोर्ड वर्थ बाइंग था, क्योंकि 60% कीबोर्ड्स ऑलरेडी अपनी हाई डिमांड की वजह से ओवर प्राइस्ड हो चुके हैं। जबकि अब ये सिर्फ मेम्ब्रेन टाइप कीबोर्ड है तो यहाँ पर कुछ एक्सेप्शंस होंगी। जिस तरह आप लैपटॉप गेमर हैं और आप एक्सटर्नल कीबोर्ड यूज़ करना चाहते हैं और उसको साथ कैरिंग बैग में कैरी भी करते हैं, तब ये आप अपने लिए कंसीडर कर सकते हैं। मगर डेस्कटॉप PC गेमर के लिए मैं नहीं समझता ये कीबोर्ड किसी भी तरह वर्थ बाइंग होगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अगर कहीं भी शॉप पर या ऑनलाइन आपको ये कीबोर्ड मैकेनिकल इंटाइटल होकर नजर आता है तो आप शॉपकीपर से जरूर इसकी कोई की कैप रिमूव करके देखने की रिक्वेस्ट करेंगे, क्योंकि जहां से मैंने ये परचेज किया है, शॉप का नाम तो मैं नहीं लूँगा, बट उन साहब का यही कहना था कि जिस तरह इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर इसकी टेक्निकल स्पेक्स एंड इसका टाइटल दिया हुआ था, हमने सेम कॉपी पेस्ट करके अपनी साइट के ऊपर ये लगा दिया है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि क्या ये जस्टिफिकेशन सफिशिएंट है और क्या ये हर सेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि वो अपनी प्रोडक्ट की कंफर्मेशन करके उसको सेल करना शुरू हो? ये बात कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। एनीवेज, वीडियो अगर पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें और चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियोस में दोबारा आप सबसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।